بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين جناب وزیر اعلی پنجاب عثمان مزدار میں جب بھی ادھر آتا ہوں لاہور میں اور آپ کی پریزنٹیشنز لیتا ہوں کہ مختلف ایریاز میں آپ کیا کام کر رہے ہیں جس طرح آج میں یہاں آیا ہوں اور مراد راس نے یہ مجھے بڑی ڈیٹیلڈ تعلیم کے اوپر پریزنٹیشن کی تو میں ہمیشہ یہ سوچتا ہوں کہ آپ کی اتنی آپ کام کر رہے ہیں آپ نے وہ کام کیے جو کہ پنجاب میں کیا پاکستان میں اور کوئی صوبہ نہیں کر رہا لیکن کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ آپ کیا کر رہے ہیں لوگ کہتے ہیں جی پنجاب تباہ ہو گیا پنجاب میں بربادی آ گئی اور وہ اس کی وجہ ہے یہ کہ اچھے کاموں میں آپ اپنا نام سامنے لانا ہی نہیں چاہتے آپ چپ کر کے کام کرتے رہتے ہیں اور لوگ تنقید کرتے ہیں یہ ہے وہ ہے وہ ہے آپ کو یعنی پچھلی جو حکومت تھی وہ اتنا سا کام کرتی تھی اتنی پروجیکشن تھی آپ اتنا کام کرتے ہیں آپ کی اتنی سی پروجیکشن ہے سر دیکھیں یہ جو آپ نے آج مراد یہ پریزنٹیشن دی آپ کو پوری طرح علم نہیں کہ یہ اس میں کتنے بڑے کام کیے آپ نے وہ اس لیے کہ ہمارے ملک میں بدقسمتی سے تعلیم کے اوپر زور کسی نے دیا ہی نہیں تعلیم پرائیورٹی نہیں تھی اور پھر جو ہماری جس طرح کی ڈیموکریسی رہی ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ اب پانچ سال کے بعد الیکشن ہے اور جو پچھلا دور تھا یعنی کہ 88 سے لے کے 99 تک تو وہاں تو صرف 2.5 سال گورنمنٹ چلتی تھی تو جب جو بھی پاور میں آتا تھا وہ یہ سوچتا تھا کہ میں وہ کام کروں اگر میں نے میٹرو بنانی ہے تو 5 سال تک کمپلیٹ ہو تاکہ میں اس کے اشتہار دے کے اور اگلی الیکشن جیت جاؤں نہ اس ملک میں ڈیمز بنی آج یہ آپ سوچیں کہ ہمیں سستی اور صاف بجلی مل سکتی تھی پاکستان میں اگر ہم صرف ڈیمز بنا دیتے پانی کے اوپر بجلی بنا دیتے جو کہ بنائی گئی جو افسوس سے مجھے کہنا پڑتا ہے کہ اس ملک میں ڈیموکریٹس نے نہیں کیا ملٹری ڈکٹیٹر نے جو دو بڑی ڈیمز بنائی اور اس سے کتنی دیر تک پاکستان کو فائدہ ہوا ہماری انڈسٹری کو لوگوں کو سستی بجلی ملی ہمیں لیکن اس کے بعد کسی نے سوچا نہیں کہ آگے کا فیوچر جنریشنز کا کیا بنے گا اور ہم نے سب سے مہنگی بجلی اور وہ بھی امپورٹڈ فیول کے اوپر بنا لی کیونکہ کوئی دور کی سوچ نہیں تھی شارٹ ٹرم تھنکنگ تھی الیکشن آئے گا یہ چیز کو میں بیچوں گا اور الیکشن جیت جاؤں گا تو نہ ہم نے اپنے ملک میں آنے والی جنریشنز کے لیے سوچا کہ یہاں ملک میں ہم تباہ کر رہے ہیں اپنے جنگلات جو انگریز بھی چھوڑ کے گئے تھے جنگل چھانگا مانگا اور یہ ان کو بھی ہم نے تباہ کر دیا اور پورے پورے ہمارے بڑے جنگلات ان کی ایسی تباہی کی کہ اس کے آنے والی جنریشنز پہ اگر اب ہم یہ نہ کریں جو 10 ارب درخت اگا رہے ہیں تو ہم ان کا مستقبل متاثر کر رہے ہیں اور اس لیے کہ شارٹ ٹرم تھنکنگ تھی تو آج جو آپ نے کئی چیزیں ان میں سے کی اس میں سے سب سے پہلے تو میں جو ایک نصاب ایک کریکولم دیکھیں یہ بڑا یہ پاکستان میں کیوں نہیں کیا گیا دیکھیں جب انگریز کا جو ہم نے نظام انہیرٹ کیا وہ کیا تھا وہ تھوڑے سے لوگوں کو انگلش میڈیم ایجوکیشن تھی جس طرح ہم ایچ ایس این کالج میں جاتے تھے اور پھر لارنس کالج اور تھوڑے سے انگلش میڈیم کے سکول تھے لیکن یہ انگریز نے بنائے کیوں تھے اگر آپ لارڈ میکالے کی وہ سٹیٹمنٹ میرے خیال میں آج سے 150 سال پہلے جو اس نے کہا تھا جس نے یہ تعلیم کا نظام لے کے آیا تھا وہ کہتا تھا کہ ہم ایک کلاس بنانا چاہتے ہیں ہندوستان میں ایک وہ کلاس جو اس کا رنگ تو ہو وہ ہو تو ہندوستانی لیکن وہ ہماری طرح سوچے اس کے سارے ایٹیٹیوڈ ہمارے ہوں اور اس کے ذریعے ہم اتنے بڑے برے صغیر کے اوپر حکومت کریں
तो वो जिनको ब्राउन साहब कहते हैं वो बनाए उन्होंने एक खास तालीमी निज़ाम से। हम जब एचएसएन कॉलेज से निकले तो जब मैं इंग्लैंड गया एचएसएन कॉलेज के बाद, तो मैंने मुझे ऐसे लगा कि मुझे एक इंग्लिश पब्लिक स्कूल बॉय बनाया गया है, पाकिस्तानी नहीं बनाया गया। मेरे अपने कल्चर से भी दूर किया गया उस तालीम के निज़ाम ने, मेरे दीन से भी दूर किया गया। और यह सिर्फ यहां ही नहीं था, जिधर जिधर अंग्रेज ने हुकूमत की, सिंगापुर के अंदर उन्होंने चाइनीज भी मीडियम और इंग्लिश मीडियम कर दिया, जिधर भी वो गए उन्होंने एक इंग्लिश मीडियम छोटी सी क्लास के लिए, बाकी दूसरों के लिए, अवाम के लिए। अब असूलन तो जब हम आजाद हुए थे तो हमें सबसे पहले अपना तालीम का निज़ाम ठीक करना चाहिए था, हमें एक सिंथेसाइज, एक ही सिलेबस लाना चाहिए था, एक ही करिकुलम, ताकि एक कौम बनती। उसके बजाय तीन तरफ निकल गए, एक तरफ दीनी मदरसे चले गए, एक तरफ उर्दू मीडियम और छोटी सी क्लास के लिए इंग्लिश मीडियम। और इंग्लिश मीडियम भी इस तरह तालीम इवॉल्व हुई कि वो तालीम के ऊपर कम जोर था, देसी वलैती बनाने का ज्यादा जोर था, तौर तरीके सारे वो ले लिए, एटीट्यूड्स वो ले ली, ज़ेनी गुलामी ले ली दूसरे कल्चर की। और जो एक देखें, एक जो मुल्क और या एक इंसान जो चीज बिकती है दुनिया में वो होती है ओरिजिनल थॉट। जब आप किसी और कल्चर की ज़ेनी गुलाम बन जाते हैं तो आप अच्छे गुलाम बन सकते हैं, आप बड़ा काम नहीं कर सकते। गुलाम सिर्फ अच्छा गुलाम बन सकता है। जो होना चाहिए था हमें कि हमें जो भी तालीम में अगर आगे निकल गया, हमारे से मगरब कहां से पहुंच गया तालीम में, तो हमें एक स्टूडेंट प्रोफेसर की रिलेशनशिप रखनी चाहिए थी, हमारा ताल्लुक होना चाहिए था एक स्टूडेंट और प्रोफेसर का, क्योंकि स्टूडेंट प्रोफेसर से आगे निकल जाता है, गुलाम गुलाम ही रहता है, अच्छा गुलाम बन जाता है। और ये जो ज़ेनी गुलामी थी ये हमें इस इंग्लिश मीडियम एजुकेशन ने लेके आया। और आज भी लोग कहते हैं जी, जब ये आप कहते हैं ना एक करिकुलम, तो वो कहते हैं जी देखें ये तो पीछे लेके जा रहे हैं, क्या चाइना के अंदर कितने करिकुलम हैं, कोई मुल्क जापान में कितने हैं, फ्रांस में कितने हैं। जो भी मुल्क आज ऊपर जा रहे हैं वो एक नेशन बनाते हैं एक करिकुलम में। और ये क्यों नहीं हुआ, ये इसलिए नहीं हुआ कि अगर इमरान खान के बेटे इंग्लिश मीडियम पढ़ रहे हैं, मुझे क्या जरूरत है पढ़ने की यह तालीम का निज़ाम चेंज करने के लिए, क्योंकि मेरे बच्चे तो प्रिविलेज्ड होंगे, अच्छी नौकरियां उनको मिलेंगी, उनका स्टेटस बन जाएगा सोसाइटी में, अच्छी जगह शादियां हो जाएंगी। तो इसलिए बजाय अंग्रेज का जो सिस्टम चेंज करते, हमने उसको और बड़ा कर दिया। थोड़े से इंग्लिश मीडियम स्कूल थे और ज्यादा बड़े बन गए। सबसे आसान आज अगर आपने पैसा बनाना है, एक इंग्लिश मीडियम का कोई नाम रख दे, ऑक्सफर्ड कैम्ब्रिज वगैरह उसका स्कूल करके अच्छा एक इंग्लिश मीडियम स्कूल बना दे, आराम से आप पैसे बना सकते हैं। और हमारी गवर्नमेंट की कोताही यह थी कि हमने अपना गवर्नमेंट एजुकेशन सिस्टम को नहीं हमने डेवलप किया। और इससे अगर आज हम दुनिया का एक वक्त पर तेजी से आगे जा रहे थे, आपको पता होना चाहिए कि 50 साल पहले पाकिस्तान वो मुल्क बड़ी तेजी से ऊपर जा रहा था, साउथ कोरिया पाकिस्तान आया था, उन्होंने हमारी मॉडल स्टडी किया था, मलेशिया आया था। हम दुनिया के अंदर अगर हमारा प्रेसिडेंट बाहर गया अमेरिका, तो अगर अमेरिकन प्रेसिडेंट उसको एयरपोर्ट पे लेने आया तो कोई हैसियत होगी ना मुल्क की। तो वो आहिस्ता आहिस्ता हमारा मुल्क नीचे आना शुरू हुआ, और उसमें बहुत बड़ी वजह हमारा तालीम का निज़ाम था। हमने सिर्फ एलिटिस्ट सिस्टम बना दिया, थोड़े से एलीट के लिए अच्छी तालीम, और बाकियों को जो बाकियों का सिस्टम था। ये भी मैं आपको बता दूं, गवर्नमेंट स्कूल्स में जब हम बड़े हो रहे थे तो बेहतरीन पाकिस्तान का इंटेलेक्चुअल गवर्नमेंट स्कूल से निकलता था, गवर्नमेंट स्कूल में स्टैंडर्ड इससे बहुत बेहतर होती थी। आहिस्ता आहिस्ता गवर्नमेंट स्कूल नीचे जाने शुरू हो गए, गवर्नमेंट स्कूल के अच्छे टीचर्स ने प्राइवेट स्कूल खोले या प्राइवेट स्कूलों में चले गए, तो गवर्नमेंट स्कूल सिस्टम नीचे चला गया और जो छोटा सा प्राइवेट स्कूल सिस्टम था वो आगे तो गया, लेकिन उन्होंने हमें एक दूसरे कल्चर का गुलाम बना दिया।
तो ये जो आप ये शफकत महमूद और आप फेडरल मिनिस्टर आपने जो खास तौर पे किया मुराद, ये बहुत बड़ा एक चेंज है। ये एक वक्त आएगा कि लोग रियलाइज करेंगे ये एक टर्निंग पॉइंट है, ये एक और ये एकदम में ठीक नहीं होगा, ये मुश्किल है, ये आसान नहीं है। ये भी जहन में डाल लेना कि आसान नहीं है। कहेंगे जी टीचर्स नहीं मिलते अंग्रेजी के, क्योंकि सर बजाय ये कि थोड़े से लोगों को अंग्रेजी पढ़ाएं, सबको अंग्रेजी पढ़ाएं, तो सारों को पढ़ाएं, क्योंकि अगर अंग्रेजी से हायर एजुकेशन में आपने सीखना है तो सब अंग्रेजी पढ़ें, लेकिन अंग्रेजी एक स्टेटस सिंबल ना बने। फंक्शंस होती हैं, सारे पाकिस्तानी बैठे होते हैं, फंक्शन अंग्रेजी में हो रही होती है, कोई अंग्रेज नहीं होता। मैं भी जब प्राइम मिनिस्टर बना, फंक्शन में देख रहा हूं अंग्रेजी में शुरू हो गई। मैं उनसे पूछा अंग्रेजी में क्यों बोली जा रही है, वो जी वो दो एम्बेसडर बैठे हुए हैं, दो एम्बेसडर के लिए सारी फंक्शन अंग्रेजी में हो गई और टीवी पे जा रही है, टीवी पे हमारे आम लोग देख रहे हैं। कितनी बड़ी तौहीन है हमारे लोगों की जिनको अंग्रेजी आती नहीं है। आप एक दूसरी जबान में फंक्शन कर रहे हैं, 80% लोगों को अंग्रेजी नहीं आती, तो उनको क्या आप क्या कह रहे हैं? क्या आप कोई निचली कौम है? आप अपने लोगों के अंदर एहसास कमतरी डाल रहे हैं अंग्रेजी में फंक्शन करके। कोई कभी सुना है कि चाइनीज बैठे हों तो वो एक दो एम्बेसडर हो तो वो जाके अंग्रेजी बोले? कभी सुना है? कभी इंग्लैंड में सुना है कि इंग्लैंड में पार्लियामेंट हो रही है और वो फ्रेंच में बोलना शुरू हो जाए? ये कहीं नहीं होता। ये हमारी पार्लियामेंट के अंदर अंग्रेजी में तकरीर शुरू हो जाती है, सेनेट में अंग्रेजी में तकरीर, इसलिए नहीं कि वो क्योंकि वो उनको उर्दू नहीं आती, वो इंप्रेस करते हैं कि मैं पढ़ा लिखा हूं। मैंने आम देखा हुआ कई दफा लोग खड़े होते हैं, किसी को गुस्सा चढ़ गया, वो अंग्रेजी में बोलना शुरू हो जाता है इंप्रेस करने के लिए लोगों को। ये स्टेटस सिंबल अंग्रेजी नहीं होना चाहिए, सिर्फ एक हायर एजुकेशन के लिए जबान होनी चाहिए। और ये जो आपने शुरुआत की है कि सबको हम आप अपने लोगों को एक करिकुलम देंगे, ये पाकिस्तान की तारीख में बहुत बड़ी आपने मूव की है, जो आने वाले टाइम में आहिस्ता आहिस्ता आपको पता चलेगा कि इसका कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा हमारी सोसाइटी में। और सारों को हम क्यों ना सबको मौका दें अंग्रेजी सीखने का। और बड़ी बच्चे बड़ी जल्दी जबान सीख जाते हैं, स्विट्जरलैंड के अंदर चार चार जबानें बच्चे बोलते हैं, आम यूरोप में दो दो जबानें बोलते हैं, हम क्यों नहीं बोलते? बच्चे बड़ी जल्दी सीखते हैं, तो हम उनको मौका भी दें। बच्चों को हमेशा अपनी जबान में पढ़ाना चाहिए, क्योंकि सारी एजुकेशन के अंदर जितनी भी रिसर्च है वो साबित करती है कि सबसे तेजी से बच्चा अपनी जबान में सीखता है। और दूसरी चीज, और ये भी मुझे बड़ी मुराद, आपने टेक्नोलॉजी का जो इस्तेमाल किया ये बहुत, ये इससे बड़ी चीजें सॉल्व हो जाती हैं। देखें टेक्नोलॉजी एक अब इस तरह आई है, ये जो आपने सारी चीजें बताई कि पोस्टिंग ट्रांसफर पर पैसे चल रहे हैं और जितनी भी ये मार्किंग के ऊपर भी, तो टेक्नोलॉजी से हम इस मुल्क में जिस बदकिस्मती से करप्शन नीचे तक पहुंच गई है, लोग आदी हो गए हैं करप्शन के, और इसका तरीका ही अब ये टेक्नोलॉजी है। हम FBR के अंदर कोशिश कर रहे हैं 3 साल से, मुझे वो हर बारी 6 महीने और 6 महीने कहते रहते हैं कि FBR को ऑटोमेट करें, ऑटोमेशन लेके आए। और जैसी जैसी ऑटोमेशन आती जाएगी, जब जब उसका जो टैक्स कलेक्टर और जो शहरी है उसके अंदर आप रबता खत्म करते जाएंगे, करप्शन नीचे आ जाएगी। और उसी तरह जिस तरह हमने शौकत हानम में, हमने आज से 20 साल पहले शौकत हानम के अंदर सब कुछ ऑन कंप्यूटराइज कर दिया, अपना सॉफ्टवेयर डेवलप किया, बिल्कुल पेपरलेस हो गया शौकत हानम। उसका नतीजा क्या, करप्शन हो ही नहीं सकती। जब आप अब सब चीज आपकी कंप्यूटराइज हो जाती है, पेपरलेस हो जाता है, करप्शन हमने अब अपनी कैबिनेट में कर दिया। पहले इतने इतने कागज पड़े होते थे कैबिनेट मीटिंग में, अब हमारी सारी पेपरलेस हो गया, हमने अपनी कैबिनेट को ई गवर्नेंस पे ले आए हैं। तो ये जो आपने किया मुराद, इसकी इससे बहुत फर्क पड़ेगा। ये जो आपने बिल्कुल ठीक कहा कि पोस्टिंग ट्रांसफर में पैसा देना, और खास तौर पर जो हमारी फीमेल टीचर्स हैं उनके लिए बिल्कुल आपने उनकी जिंदगी आपने आसान कर दी, ये भी बड़ा पॉजिटिव स्टेप है। जो सेकंड चीज के ऊपर मैं बात करना चाहता हूं वो है सीरत नबी। देखें
टेक्नोलॉजी इतनी तेजी से एडवांस कर रही है, दुनिया में जिस रेट पे आप टेक्नोलॉजी एडवांस कर रही है, इंसानी तारीख में कभी ऐसे नहीं एडवांस किया। तो टेक्नोलॉजी के ऊपर तो हमने अपनी बच्चों को लेके आना है, और बच्चे अब मोबाइल फोन की वजह से बड़ी जल्दी टेक्नोलॉजी सेवी हो जाते हैं। लेकिन जो इसके साथ साथ अपने बच्चों को हमने जो तरबियत देनी है, ये बहुत जरूरी है। ये जो मीनारे पाकिस्तान में जो मैंने देखा, शर्म आई, तकलीफ हुई कि हम कभी ऐसे तसव्वुर नहीं कोई कर सकता था जब मैं बड़ा हो रहा था कि इस तरह की हरकतें होंगी। यहां मैं सारी दुनिया में गया हूं, जो औरत की इज्जत मैंने पाकिस्तान में बड़े होते हुए देखा था, मैंने दुनिया में ऐसी, मुसलमान दुनिया में थी लेकिन मगरब में ऐसी औरत की इज्जत नहीं जो यहां हम करते थे। तो जो हम ये देख रहे हैं तबाही, इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि हमारे बच्चों को तरबियत नहीं की जा रही सही तरह। ये हमारे ना दीन का हिस्सा है ना हमारे कल्चर का हिस्सा है, जो हरकतें अब हो रही हैं, जो सेक्स क्राइम बढ़ती जा रही है पाकिस्तान में, जो बदकिस्मती से मोबाइल फोन की जो नेगेटिव साइड है, उससे जो चीजें बच्चों को अब मोबाइल फोन पे नजर आ रही है, इंसानी तारीख में बच्चों का ये एक्सपोजर नहीं था। इसलिए बहुत जरूरी है कि हम साथ साथ अपने बच्चों की तरबियत करें, और तरबियत करने का एक ही तरीका है को उनको अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से आगाह करें। वो दुनिया में सबसे अजीम इंसान थे, ना कोई आया है ना कभी आएगा। तो जब आप उनको उनकी जिंदगी से बच्चों को सही माने में स्टूडेंट्स को बताते हैं कि वो एक अजीम इंसान कैसे बने, कोई दुनिया में जो भी सक्सेसफुल लोग जिनको हमारे बच्चे फॉलो करते हैं, मैं आम देखता था एक वक्त बिल गेट्स या स्टीव जॉब्स या और बड़े नाम जो कामयाब, एक वक्त डोनाल्ड ट्रंप की किताब ये पढ़ा करते थे, मैं आज से 30 साल की पहले की बात कर रहा हूं। तो जो कामयाब लोग होते हैं उनको लोग पढ़ते हैं कि हम इनकी कामयाबी का राज क्या है। तो दुनिया की तारीख में तो कोई इतना कामयाब इंसान नहीं आया जितने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, और इसीलिए कुरान में हुक्म दिया गया कि उनकी जिंदगी से सीखो हमारी बेहतरी के लिए। अल्लाह तो बेनियाज है, वो जो हुक्म करता है कुरान में वो हमारी बेहतरी के लिए है। तो हम जब तक अपने बच्चों को पूरी उनकी जिंदगी से आगाह नहीं करेंगे, किधर से वो किधर गए, कैसे उन्होंने दुनिया में तारीख में सबसे बड़ा इंकलाब लेके आए, वो क्या क्वालिटीज थी उन्होंने, वो सादिक और अमीन थे, और आज तक कोई बड़ा लीडर बना ही नहीं जो सादिक और अमीन ना हो। बड़े बड़े प्राइम मिनिस्टर्स आए और बड़े बड़े पॉलिटिशियंस आए, लेकिन जो ऊपर पहुंचा जिसकी दुनिया इज्जत करती है, वो हमेशा उसकी बुनियाद उनकी क्वालिटी सादिक और अमीन में रखी होती है। कायदे आजम के मुखालिफ भी कहते थे सादिक और अमीन है, नेल्सन मंडेला हमारी जिंदगी हमारे दौर का सबसे बड़ा लीडर, सब उसको कहते थे सादिक और अमीन है, उसके मुखालिफ भी कहते थे। कभी भी लीडरशिप उसके बगैर नहीं होती जो अमानतदार ना हो और जो सच्चा आदमी ना हो। तो वो जो उनकी क्वालिटीज हैं जिसने उनको एक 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 इंसान को इतना अजीम इंसान बना दिया और दुनिया का नक्शा बदल दिया, वो हमारे बच्चों को उन क्वालिटीज का पता चलना चाहिए। तो साथ साथ हम टेक्नोलॉजी भी समझाएं उनको लेटेस्ट, साथ साथ उनको 8, 9, 10 में जो ये हमने फैसला किया है ये भी आपने उतना इन्फोर्स करना है जितना एक करिकुलम करना है। ये दोनों चीजें आपने स्कूलों में इन्फोर्स करनी है। मैं आखिर में मुराद आपको मुबारक देता हूं। जो मुझे आप में चीज पसंद है वो ये कि आप में इस सब्जेक्ट का जुनून है, पैशन के बगैर कोई इंसान बड़ा काम भी नहीं करता। अगर खिलाड़ी भी है तो एक में टैलेंट ज्यादा है एक में पैशन ज्यादा है, जिसमें पैशन है वो खिलाड़ी को शिकस्त दे देगा जिस पर टैलेंट ज्यादा है। जो पैशन है उसकी वजह से लोग बड़े काम करते हैं, और आपने मैंने जो देखा आप में पैशन अपनी इस मिनिस्ट्री के लिए, तो जब हम पैशन देखते हैं चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर
तो हम फिर उस मिनिस्ट्री को बैक भी करते हैं, क्योंकि नजर आता है कि वो दिल से काम कर रहा है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट काम है मुराद, अगर आपने ये कामयाबी से इसी तरह अगले 2 साल आपके हैं, पहला 2 साल सीखने में लग जाता है, आपके पास 2 साल अब हैं, इसमें अगर आपने ये जो चीज़ें मुझे आपने बताई हैं और ये जो टारगेट सेट किए हैं, तो अगर आप इसी तरह चलते गए और गवर्नमेंट स्कूल्स का स्टैंडर्ड आपने उठा दिया। देखिए, गवर्नमेंट स्कूल इसलिए इंपॉर्टेंट है, आम आदमी गवर्नमेंट स्कूलों में जाता है, प्राइवेट स्कूल सिस्टम में पैसे हैं तो आप जाते हैं। प्राइवेट स्कूल बाय द वे बड़ा जबरदस्त काम कर रहे हैं, लेकिन पैसे हैं तो प्राइवेट स्कूल में जाएगा, लेकिन जो असल पाकिस्तान के अंदर जो हमारा टैलेंट बैठा हुआ है अवाम के अंदर, वो गवर्नमेंट स्कूल्स में आता है। मैं आपको सिर्फ आखिर में ये सिर्फ नमल यूनिवर्सिटी का बता दूं कि नमल यूनिवर्सिटी की एफिलिएशन थी ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी से, डिग्रीज मिलती थी ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी की। नमल यूनिवर्सिटीज में तकरीबन 75 से 80% लोग उर्दू मीडियम के थे, पहले हम उनको अंग्रेजी पढ़ाते थे, 6 महीने अंग्रेजी का फाउंडेशन कोर्स करते थे, सारे बच्चे 92% स्कॉलरशिप पे थे, अफोर्ड नहीं कर सकते थे अच्छी तालीम। आप हैरान होंगे कि उधर से बच्चों में इतनी ड्राइव थी, इतना जुनून था पढ़ने के लिए कि उर्दू मीडियम से पहले अंग्रेजी सीखी, फिर ब्रैडफोर्ड की यूनिवर्सिटी की डिग्री की, और ब्रैडफोर्ड के अंदर 8-9% बच्चों को फर्स्ट डिविजन्स मिलती हैं, यहां से नमल में ब्रैडफोर्ड की यूनिवर्सिटी 55% बच्चे फर्स्ट डिविजन्स लेते थे ब्रैडफोर्ड की, मीनिंग कि उनके अंदर इतनी ड्राइव थी, एनर्जी थी, उनके अंदर भूख इतनी ज्यादा थी एक्सेल करने के लिए। इसलिए जरूरी है कि हम अपने गवर्नमेंट स्कूल्स में क्वालिटी एजुकेशन दें। शुक्रिया।